दोस्तों अगर आपके फोन में कॉल करते वक्त आवाज नहीं जा रही है तो हो सकता है आपका जो फोन है उसका माइक खराब हो सकता है। और अगर आपके फोन में कॉल करते वक्त आवाज नहीं आ रही है तो ऐसे में आपका जो स्पीकर है वो खराब हो सकता है। लेकिन अगर आपके फोन में आवाज नहीं आ रही है और आवाज नहीं जा रही है तो ऐसे में आपके फोन की कोई सेटिंग भी खराब हो सकती है, क्योंकि एक समय पर माइक और स्पीकर दोनों खराब नहीं हो सकते। ज्यादातर केस में या तो स्पीकर खराब होता है या फिर माइक खराब होता है। घुमा फिरा के बात यह है, आपको मोबाइल रिपेयर वाले की शॉप पर तब जाना होता है जब आपका स्पीकर खराब होता है या फिर आपका माइक खराब होता है। लेकिन अगर आपकी आवाज नहीं आ रही है ना ही आवाज जा रही है तो ऐसे में आपके फोन की सेटिंग में से भी कोई गड़बड़ हो सकती है। तो हम यहाँ पर कुछ सेटिंग सीखेंगे जिन्हें करने के बाद अगर आपके फोन की सेटिंग में खराबी है तो ये सेटिंग करने के बाद आपकी कॉल करते वक्त आवाज आ भी जाएगी और आवाज चली भी जाएगी। तो ऐसे में आपको सबसे पहले जो सेटिंग करनी है, आपको यहाँ पर एक कॉल का आइकन दिखाई देगा। आपको कॉल के आइकन को कुछ समय के लिए होल्ड करना है और यहाँ पर ऐप इन्फो पर टच करना है। अब यहाँ पर आपको इस सेटिंग में क्या करना है, इस सेटिंग में जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा ध्यान से आपको करना है, क्योंकि अगर आपने गलती से गलत सेटिंग कर दी तो आपकी जितने भी कॉल हिस्ट्री है वो डिलीट हो सकती है। इसलिए यहाँ पर इस सेटिंग को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्लियर डाटा पर टच करना है और आपको यहाँ पर क्लियर कैच पर टच करना है। आपको क्लियर डाटा पर टच नहीं करना है। तो हम यहाँ पर क्लियर कैच पर टच कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके पर टच करना है। अब हमारी ये सेटिंग कंप्लीट हो चुकी है। मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर अपने नेटवर्क की सेटिंग करनी है, क्योंकि हो सकता है आपके फोन में नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से आवाज ना आ रही हो ना जा रही हो। इसके लिए आपको यहाँ पर सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क पर टच करना है। अब यहाँ पर आपको वो नंबर सिलेक्ट करना है जिसमें आपने रिचार्ज कराया है। कई बार होता क्या है, हमारे मोबाइल में 2 नंबर ऑलरेडी चल रहे होते हैं लेकिन हमने रिचार्ज एक में ही कराया होता है। तो हम यहाँ पर VI सिम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। आपको यहाँ पर टच करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर LTE पर सिलेक्ट करना है और यहाँ से अब आपको बैक कर लेना है। अब सबसे नीचे आपको यहाँ पर एक मोबाइल नेटवर्क की सेटिंग दिखाई देगी। ये जो सेटिंग है ऑटोमेटिकली अगर ऑन होती है तो हमारा मोबाइल वो नेटवर्क पकड़ता है जो सबसे नजदीक होता है। ऐसे में हम चाहते हैं किसी एक नेटवर्क को पकड़े रखे, बार बार नेटवर्क चेंज ना हो। तो आप यहाँ पर टच करने के बाद इसे ऑफ करेंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पर नेक्स्ट पर टच करेंगे और अब आप यहाँ पर ओके पर टच करेंगे। इस दौरान होगा क्या, आपका जो मोबाइल डाटा है कुछ समय के लिए ऑफ हो जाएगा और आपका जो नेटवर्क है वो यहाँ पर सर्च होना स्टार्ट हो जाएगा। नेटवर्क यहाँ पर ढूंढा जाएगा। इस दौरान यहाँ से नेटवर्क सिलेक्ट करने के बाद भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो सकती है। और ये सेटिंग जो मैंने आपको बताई है, इस सेटिंग के करने से आपकी जो समस्या है वो ठीक हो जाएगी। लेकिन ये सभी सेटिंग करने के बाद आपको अपने फोन को एक बार स्विच ऑफ करने के बाद दोबारा ऑन कर लेना है, या फिर ये कहूँ अपने फोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। और ऐसा करने से आपकी जो समस्या है वो ठीक हो जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल टेक्निकल दिलसार को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के आइकन को दबा दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो में।